Welcome to CVR English. We are thrilled to present a special program, Bullet Hits Bronze. Today, we are shining the spotlight on the incredible Manu Bakker, who has made India proud by winning the bronze medal in shooting. From her early days as a young shooter to her current status as a world-class athlete, we'll be tracing Manu's remarkable journey, her struggles and her triumphs. Join us as we celebrate this outstanding achievement and discover what makes Manu a true champion. Don't miss Bullet Hits Bronze, a tribute to India's shining star, Manu Bakker. India anxiously waits for the Olympic medals, and it's very rare that on first day itself India scores a medal. Such rare and happiest moment happened on July 28, 2024 when India won its first medal at Paris Olympics 2024. This medal is very special in many ways as it is the first medal to India on first day and first medal by any female shooter. Manu Bakker won India's first medal at the Paris Olympics on Sunday, securing bronze in the women's 10-meter pistol event with a score of 221.7 at the Chatrioraks Shooting Center. India has a shooting medal after 12 years. Gagan Narang and Vijay won it in London. Manu Bakker finished in third place, just 0.1 points behind the eventual silver medalist Oh Ae-jin of South Korea, while fellow Korean Kim Ae-ji secured the gold. Earlier, Manu finished third in the qualification round, becoming the first Indian woman in 20 years to reach an Olympic shooting final in an individual event since Suma Sherur in 2004. Additionally, Manu is the first Indian woman to qualify for the 10-meter air pistol women's final at the Olympics.
Manu Bakker won India's first medal at the Paris Olympics on Sunday, securing bronze in the women's 10-meter pistol event with a score of 221.7 at the Chatrioks Shooting Center. India has a shooting medal after 12 years. Gagan Narang and Vijay won it in London. She finished it in third place, just 0.1 points behind the eventual silver medalist Oh Ae-jin of South Korea, while fellow Korean Kim Ae-ji secured the gold. Earlier, Manu finished third in qualification round, becoming the first Indian woman in 20 years to reach an Olympic shooting final in an individual event since Suma Sherur in 2004. Additionally, Manu is the first Indian woman to qualify for the 10-meter air pistol women's final at the Olympics. This was Manu's redemption after a pistol malfunction in the qualifications at the Tokyo Olympics in 2021 had reduced her to tears. Amid an Olympics in Tokyo, which should have been a career highlight, now elicits distaste. Honestly, I have a very bitter memories from the Tokyo Olympics. I wonder why this happened to me. Why did I do wrong? She told this publication in an earlier interview. After setback in Tokyo 2020, India's Manu Bakker came back stronger to win a bronze medal in the women's 10-meter air pistol event at the Paris 2024 Olympics. We'll be right back.
Born on 18 February 2002, Manu Bakar is the first woman shooter from India to win a medal at any Olympics. She won a gold at the 2018 Commonwealth Games at 16 and also became the youngest Indian to win a gold at ISSF World Cup. Manu Bakar's mother, Sumedha Bakar, recalled her hardships following the historic win. Speaking about Manu's journey, her mother stated that Manu's first home was the shooting range. हमारा संघर्ष तो जब से मनु पैदा हुई थी तब से हमारा तो माँ बेटी का संघर्ष चल ही रहा। बोलते हैं कि औरत जब उठती है तो उसको गिराने वाले बहुत मिलते हैं, लेकिन भगवान का साथ रहा है मेरे साथ में। ससुराल में गिराने की कोशिश तो बहुत करी थी, बट मैं पीछे मुड़ के मैंने देखा ही नहीं, मैं आगे निकलती चली गई और आज यहाँ खड़ी हूँ मैं निकल के। आज भी हमारे ग्रामीण अंचल में महिलाओं को तुच्छ दृष्टि से देखते हैं कि ये तो पैर की जूती है, क्योंकि मैं वो सब सहन करके आई हूँ। तो मैं चाहती हूँ कि मैं उन एक हर महिला और बेटी के साथ खड़ी रहूं। हमारा संघर्ष तो जब से मनु पैदा हुई थी तब से हमारा तो माँ बेटी का संघर्ष चल ही रहा। कभी ससुराल में लड़ाई, लड़के आगे बढ़ी हूँ, कभी कहीं जाती हूँ ये मत करो वो मत करो, तो वो एक बोलते हैं कि औरत जब उठती है तो उसको गिराने वाले बहुत मिलते हैं, लेकिन भगवान का साथ रहा है मेरे साथ में। तो ससुराल में गिराने की कोशिश तो बहुत करी थी, बट मैं पीछे मुड़ के मैंने देखा ही नहीं, मैं आगे निकलती चली गई और आज यहाँ खड़ी हूँ मैं निकल के। जी मनु कितने समय से तैयारियां कर रही थी? मनु के टोक्यो के बाद में तो लगातार ही तैयारी है, तैयारी में कोई कमी नहीं है, क्योंकि मैं जहाँ भी मनु जाती हूँ मैं मनु के साथ रहती हूँ, तो मैं हर पल उसका मैं देखती हूँ कि अब क्या करिए। तो मैं उसका स्पेशली खाने का ध्यान रखती हूँ कि इतना मेहनत करेगी, 12-12 घंटे खड़ी होकर शूटिंग करेगी, तो खाने में मुझे इसको क्या देना, मेरा यही रहता है उसके साथ। हमने देखा टोक्यो ओलंपिक में भी देखा आपकी पिस्टल खराब हो गई थी, बस नहीं जीत पाए थे, क्या आपने मैसेज देने की कोशिश की थी बच्ची को? नहीं, मैं कोई मैसेज नहीं देती, कि मुझे पता है कि मेरी बेटी ने बहुत बड़ी मेहनत करी, बहुत कड़ी मेहनत करी, और हर एक बच्चे ने मेहनत करी है, जितने भी हमारे भारत के एथलीट गए हुए वहाँ पे, वो सब कड़ी मेहनत करके तो वहाँ पे गए हैं। तो उन सभी के लिए मेरी दुआएं और आशीर्वाद है कि हमारे देश के सारे बच्चे खुश होकर अपने अपने घर आए। मेरी सभी के लिए दिल से यही प्रार्थना और कामना है कि कोई भी बच्चा उदास ना हो बस, क्योंकि जब एक बच्चा उदास होता है ना उसकी माँ का दिल सबसे पहले टूटता है, तो मैं किसी बच्चे को उदास नहीं दे सकती। तो सब बच्चे खुशहाली से अपने अपने घर आए और अपने परिवार के साथ समय बिताए। जी देखा जा रहा है लड़कियां भी लगातार एक के बाद एक जीत रही हैं और इतिहास रचा है मनु ने। जी कितनी तैयारियां थी इसके साथ ही, क्या मैसेज? तैयारी तो देखो तैयारी तो बहुत ज्यादा थी, 10-10 घंटे 12-12 घंटे खड़ी होके, वो घर में न रह के उसका जो घर था वो एक शूटिंग रेंज था, मनु का पहला घर शूटिंग रेंज, बाद में सोने के लिए इस मेरे पास आती थी वो, और हम भी क्या करते थे दोपहर को खाना लेके मनु के साथ शूटिंग रेंज पे जाते थे हम, तो शाम को जब वो वापिस आती थी तब हम उसके साथ आते थे। समाज को क्या मैसेज देना चाहेंगे, क्योंकि जब महिलाएं या लड़की, समाज को मैं मैसेज यही देना चाहूंगी कि मुझे भी, मैं जब ससुराल में मैंने स्कूल में जाना शुरू किया था तो मुझे मेरे ससुराल जनू ने कि तू क्या करने जाती है, तुझे क्या ही आता है, तुझे तू 5,000 की नौकरी के लायक नहीं है, इतने कमेंट मेरे को इतना हरास किया था उन्होंने, फिर भी मेरे दिमाग में ये आया कि नहीं मुझे आगे बढ़ना है। मनुष्य जन्म बार बार नहीं मिलता है, मैं गुरुकुल में पढ़ी लिखी हूँ, तो मेरे जो संस्कार थे यही सिखाए गए थे कि जो आपके साथ अन्याय हो रहा है उससे आपको दबना नहीं है, उससे डरना नहीं है, आगे बढ़ो और बढ़ते चले जाओ, पीछे मुड़ के मत देखो। तो मैं स्कूल में 15 साल रही हूँ, कभी मेरा ससुराल वालों ने साथ नहीं दिया, मैं हमेशा उनके खिलाफ होकर के, उनसे ऊपर होकर के स्कूल मैं गई हूँ। जी और स्कूल में भी मैंने तन मन धन से काम किया है, और मेरा अभी यही रुझान है या तो मुझे सरकारी नौकरी मिले, क्योंकि मुझे बच्चों के साथ में बच्चों को पढ़ाना बड़ा पसंद है, और एक या तो मुझे सरकारी नौकरी मिले या फिर मैं योगा में कुछ करूं, क्योंकि योग भी हमें जैसे गुरुकुल में थी तो मुझे बहुत योग आते हैं, तो मैं योग से जुड़ूं या फिर मैं अपने स्कूल में वापस जाकर के मेरे बच्चों के भविष्य को बनाऊंगी, मेरा यही अभी आगे का जो मेरा मकसद है। Manu Bakar was born in Goria village of Jajjar district in Haryana. Her father Ram Kishan Bakar works as a chief engineer in the Merchant Navy. Until the age of 14, she excelled in other sports like hurling, long run, a Manipuri martial art, as well as boxing, tennis and skating, winning medals at the national games in these events. Her village celebrated her victory and her family recalled the struggle she had undergone and wished all rest of athletes very best. माँ पुत्र है जो
आप देख सकते हो मैं मेरे से ज्यादा ना मेरे सोसाइटी वाले कुली ज्यादा खुश है, पूरा देश खुश है। मनु ने शुरुआत की है ओलंपिक में मेडल से और अभी तो मनु के इवेंट्स बाकी हैं। इस उसके लिए मैं आप सबका देशवासियों का बहुत धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने हर मुकाम पे विशेषकर पत्रकार बंधुओं ने और टीवी मीडिया ने ना मनु को बहुत हौसला दिया है, बहुत सपोर्ट किया है और उसको बहुत बार उसमें रखा है। तो मैं आप सबका विशेष धन्यवाद करता हूँ। इसके साथ साथ में मनु को जहाँ पे भी मदद मिली है वो लगभग हर कॉर्नर से मदद मिली है। स्पोर्ट्स मंत्रालय से भी टॉप्स एक डिपार्टमेंट है वहां से स्पेशली फेडरेशन से उसकी सारी बातें मानी गई है, उसको सारे इक्विपमेंट और ये चीजों में हेल्प मिली है और ओजीक्यू उनका मदद करती है और साथ में जसपाल राणा के साथ में जुड़ने के बाद में मनु का हौसला जो है काफी बूस्टअप है और देशवासियों के दुआएं और आशीर्वाद से वो ये कर पाई। आपको धन्यवाद जी, पूरे देश के लिए गर्व की बात है कि पहली बार शूटिंग में हमारे लिए ये जो मेडल आया है ब्रॉन्ज मेडल आया है। हमें आशा ये थी कि गोल्ड मेडल आएगा परंतु फिर भी एक अच्छी अचीवमेंट है। तो किस तरह का वेलकम किया जाएगा? वेलकम पूरा गांव करेगा जी, पूरा देश करेगा, जैसा गांव कहेगा वैसा ही होगा। तीसरे नंबर पर? हाँ जी, तीसरे मेडल पाना ओलंपिक में एक बहुत ही बड़ी उपलब्धि है जी। बहुत किस तरह का रहा संघर्ष? देखिए, एक सामान्य ही परिवार से उठी है और इकोनॉमिक की तो कोई वो प्रॉब्लम आई नहीं कभी इकोनॉमिकल, लेकिन उसने हार्डवर्क बहुत किया है, एनर्जी बहुत प्यारी बताई मैंने। दादी की सबकी प्यारी है जी, दादी की नहीं सबकी प्यारी है। आप भी प्यारी करते हो? बिल्कुल, मैं तो कंधे पर बैठा के मेरे फोटो दिखाऊंगा, मैं छोटे मेरे पास पड़े हैं अभी कंधे पर बैठा के। आशीर्वाद हो, बहुत बढ़िया बेटी, बहुत रुख करी है बेटी, बहुत बात करी है। तो बेटी को किस तरह स्वागत करोगे? हाँ करेंगे। क्या खिलाएंगे? सोना की तो हम गाल दूंगे, चैन गाल दूंगे और क्या करूँगा। कुछ बनाओगे बेटी के लिए? हाँ पोती के लिए बनाओगे कुछ स्पेशल? कुछ बनाऊंगे, आओगी जब बनाऊंगे, यही आओगी जब बनाऊंगी। हाँ अब देश में पूरे विश्व में तीसरे नंबर पे आ गई है। हाँ ठीक है, मेडल अच्छा है। अच्छा बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। बन पाऊंगी मन का दिन तो अच्छी डॉक्टर बनेगी तो फिर तो डॉक्टरी बन जाए, मेरे को भी जरूरत नहीं पड़ेगी डॉक्टर के पास जाने की, मेरे घर में एक डॉक्टर रहेगा, इसलिए ये था मेरा मन। आज ब्रॉन्ज मेडल जीता है, अब नेक्स्ट उसकी क्या उम्मीद कर रहे हैं? नेक्स्ट मेडल रहेगा? मेरी मनु से कभी कोई उम्मीद नहीं रही, बस मेरा ये रहता कि मेरी बेटी जहाँ जाए ना वहाँ से खुश होके घर आए, बस मेरी बेटी का दिल ना टूटे। कैसा महसूस कर रहे हैं? महसूस जैसा मैं हमेशा इससे ही करती आ रही वैसा ही महसूस कर रही हूँ। आप उत्तर है जाओ, देख में आप वहीं रह जाओ थोड़ा रह जाओ। Baker brought India's first medal in the ongoing mega event as she won a bronze medal with a score of 221.7. It was a redemption arc for Manu as after her pistol malfunction in Tokyo Olympics. She scripted history by becoming the first Indian woman in 20 years to reach a shooting final in an individual event of Olympics since Shuma Sherur in 2004. South Korea's Ajin clinched the gold medal with an Olympic record of 243.2 points. Her compatriot Kim Ae-ji seated for silver with 241.3 points. Many celebrities and politicians congratulated Manu Bakker, who brought bronze medal to India. President Draupadi Murmu praised that the country is proud of Manu Bakker. Prime Minister Modi hailed this achievement as incredible. Modi himself called Manu Bakker and wished him well. Hello, namaste sir. हेलो नमस्ते, कुकु अभिनंदन, आपको बहुत बहुत बधाई। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आप कैसे हैं? मैं बहुत मजा से। आप तो ये तुम्हारी सफलता की खबर सुनने के बाद
उत्साह और आनंद में हूँ जी। अच्छा कर रहे हैं हमारे खिलाड़ी यहाँ पे अभी। आप स्वयं को वैसे 0.1 से आप सिल्वर आपका रह गया जी, लेकिन उसके बावजूद भी आपने देश का नाम रोशन किया। आप आपको दो प्रकार की क्रेडिट मिल रही है। एक तो आप कहाँ से पदक लाई, लेकिन भारत की पहली महिला है जो मेडल लेके आई हो जी सर। हाँ जी, शुक्रिया सर, मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई है। देखिए टोक्यो ओलंपिक्स में राइफल ने तेरे साथ दगा कर दिया। हाँ जी, लेकिन इस बार तुमने सारी कमियों को पूरा कर दिया। बिल्कुल सर, अभी और भी मैचेस हैं आगे, तो उनमें भी उम्मीद रहेगी कि अच्छा करूँ मैं। मुझे पक्का विश्वास है आगे भी मैचेस भी बहुत अच्छा करोगी आप, क्योंकि ट्रेनिंग जितना अच्छा है उसके कारण तुम्हारा उत्साह भी बढ़ेगा, आत्मविश्वास भी बढ़ेगा जी सर, देश को भी उसका लाभ होगा। बिल्कुल सर, बाकी सब साथी एकदम प्रसन्न है, व्यवस्था ठीक है सर, वहाँ सब बहुत खुश है सर, और अभी नमस्ते भी कह रहे हैं आपको। हमने भी कोशिश की है कि वहाँ जितना ज्यादा सुविधाएं मिले सब हमारे खिलाड़ियों को, खेल की दृष्टि से जो कम्फर्ट चाहिए सब देने का प्रयास तो किया है। अच्छा सर, अभी तो सब कुछ है हमारे पास, तो सारे प्रयास सफल रहे आपके, मुझे लगता है सब बिजी है। लोगों की मेहनत रंग लाने वाली है। बिल्कुल बिल्कुल, चलिए घर पे बात हुई आराम से कर लीजिए। अभी तो नहीं हुई सर, शाम को घर जाके करूंगी, जब रूम पे जाएंगे तब बात होगी घर पे। हाँ जी, हमारे पापा को बहुत खुशी होगी क्योंकि उन्होंने तुम्हें बहुत प्रोत्साहित किया है। बिल्कुल, माँ भी और पिताजी भी और भाई भी जी। चलिए मेरी तरफ से बहुत बहुत आशीर्वाद है। बहुत बहुत शुक्रिया सर। थैंक यू जी। नमस्ते सर। हेलो, नमस्ते सर। हेलो, नमस्ते, खूब खूब अभिनंदन आपको, बहुत बहुत बधाई। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आप कैसे हैं? मैं बहुत मजा से। आप तो ये तुम्हारी सफलता की खबर सुनने के बाद बहुत उत्साह और आनंद में हूँ जी। On the opening day, Bakar finished third in the qualification round of women's 10-meter air pistol to qualify for the final at the ongoing Paris Olympics on Saturday, while Rhythm Sangwan failed to make her place in the final after finishing in 15th place. Post the historic triumph at the Olympics, an old video featuring a conversation between Prime Minister Modi and Manu Bakar is going viral. In the video, the Olympic medalist is seen speaking about how Khelo India helped the Indian shooter upgrade her game.
2018 में जो फर्स्ट एडिशन था खेलो इंडिया स्कूल गेम्स का, उसमें मैंने नेशनल रिकॉर्ड के साथ गोल्ड मेडल जीता था और वहीं से उसके बाद मैं टॉप्स के कोर ग्रुप में आ गई थी और तब से बस ये था कि इंडिया की जर्सी चाहिए और इंडिया के लिए खेलना है. और खेलो इंडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म था जो बहुत सारे लोगों को उसने एक मार्गदर्शन दिया है और आई थिंक वहाँ से काफ़ी सारे एथलीट्स ऐसे हैं जो आज मैं अपनी टीम में देखती हूँ. मेरे The euphoria is on and let's hope that India wins more and more medals and beat its own previous records. And hopefully we want gold and we aim for the gold. Come on India. Thank you for joining us on The Bullet Hits Bronze as we celebrated the phenomenal journey of Manu Bakker, India's shining star in shooting. From her early aspirations to this momentous bronze medal, Manu has shown us what dedication and resilience can achieve. Let her story inspire you to reach your own goals. Stay tuned to CVR English for more inspiring stories. This is Shekinah signing off. Goodbye and have a wonderful day.